रिसु बॉस कृपया करके फोन उठा लीजिए, आपका फोन बज रहा है। मिस्टर रिसु प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो रिसु जी, आप कहाँ पर हैं? आपके चाहने वाले ने आपको दिल से याद किया है, कृपया करके टाइम ना गवाइए रिसु जी, फोन उठा लीजिए। मिस्टर रिसु आपका फोन का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, रिसु जी कृपया करके जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए प्लीज रिसु।